हेलो भाई, मेरा नाम है जिंजा सैनी। आप देख रहे हो जिंजा सैनी यूट्यूब चैनल। भाई आज मैं बताने वाला हूँ शॉर्ट वीडियो या लॉन्ग वीडियो दोनों से पीछे वाला साउंड म्यूजिक कैसे बजाया जाता है, अपन कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे बजाते हैं, पूरी चीज़ बताने वाला हूँ। नो कॉपीराइट साउंड है भाई। शॉर्ट वीडियो में वो टॉम्बे जी वाले आते हैं, कोई भी भाई साउंड एक्सपर्ट हो, आज मैं सभी बताने वाला हूँ। तो लॉन्ग वीडियो के लिए भी बताने वाला हूँ, तो वीडियो तो मिक्स नहीं अंदाज करे, पूरा वीडियो जरूर देते भाई। तो थोड़ा बहुत भाई यही बताता हूँ कि भाई लाइक सब्सक्राइब। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कैसे क्या करते हैं। अपन तो भाई पूरी सानी तरह बरादर से अंदर हैं। इसको अपन करना है सिंपल की, तो यहाँ पे सर्च करना है भाई। मैंने तो पहले से कर रखा है माई है INSTANTS है माई इम्प्रेशन। इस नाम से सर्च करो भाई। ऊपर ही ऊपर पहले नंबर वाला आएगा भाई ऑप्शन। सिंपल थी भाई, इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आप सुन सकते हो भाई। आ जाता भाई, बहुत बहुत है। बहुत है भाई, जितने भी डाउनलोड कर सकते हो। अब आपको बताता हूँ भाई डाउनलोड कैसे करना है अपन को। सिंपल की भाई नीचे नाम वाला ऑप्शन आ रहा है, ले सकते हो आप। इस पे भाई क्लिक करना है। ये आ जाए भाई, ये दे दो भाई, सिंपल की डाउनलोड कर लो।